ये जो इंसानी जिंदगी है साठ सत्तर साल की अस्सी साल की ये उर्जो जवाल के जेरो बम से गुजरती रहती है कभी इस जिंदगी पर उरूज आता है कभी इसी जिंदगी पर जवाल तारी हो जाता है अब सवाल ये पैदा होता है कि जिंदगी पर उरूज आना क्या है और जिंदगी का जवाल में मुबतला हो जाना क्या है इंसान को अगर अपने नसबुल का अपनी हयात के मकसद का मकसदियत का अगर शौर रहो और उस शऊर को हासिल करने के बाद फिर वो अपनी जिंदगी को एक नज्म दे एक डिसिप्लिन दे अपने ऊपर कुछ नज्म तारी करे अपने आप को एक खास डिसिप्लिन में ढाल ले और उसके बाद निजाम और फिक्रो अमल के ढांचे में ढल जाए उसके बाद यकीन को अपने ऊपर तारी कर ले और अपनी मंजिल यानी उस नसमुलैन के हुसूल की खातिर वो रवा दवा हो जाए और उस नसमुलैन के हुसूल की राह में आने वाली तमाम मुजाहमतों का डट के सामना करता चला जाए और वो मुजाहमतें उसके कदमों में लर्जा पैदा ना कर सकें और ये सफर उसको हर अगले दिन उसकी मंजिल के करीब ले जाता जाए तो इसको इंसानी हयात में उरूज की तरफ का सफर कहा जाता है इसके बरक्स जवाल किसे कहते हैं जवाल से मुराद कि किसी इंसानी जिंदगी में उसे उसके जीने का मकसद पता ना हो उसके शूर में हयात का मकसद ना हो उसकी जिंदगी किसी खास नज्म में ना हो फिर उसकी हयात के साल फिक्र अमल में ढले ना हो और वो इन तस्वुरा से आरी हो और फिर राह में आने वाली मुश्किल से खौफ जदा हो मुजाहमतों का सामना ना कर सकता हो और जिसके बायस उसकी जिंदगी का हर अगला दिन उसको उसकी उस मंजिल से दूर ले जाता जाए जिसका अभी उसको शूर ही नहीं है इसको जवाल कहा जाता है तो इंसानी हयात पर उरूज और जवाल हर दो तरह से आते रहते हैं मगर अल्लाह इज्जत की बारगाह में वही शख्स उस मुकाम तक पहुंचता है कि जहां खुदा अपने किसी बंदे से राजी हो जाता है उसी शख्स को ये मुकाम मैसर आता है कि जो इंसान मुसलसल अपना सफर उरूज की तरफ जारी रखे ये जो दो तारीफें मैंने अर्ज की जिसमें पहली तारीफ उरूज की है इसमें कतन ये जुमला नहीं आया कि उरूज उसको कहते हैं कि जिसको मंजिल मिल जाए नहीं खुदा के नजदीक उरूज वो है कि आप अपना हर अगला कदम मंजिल की जानेब उठाते चले जाएं, चाहे उस राह में आपकी जिंदगी की डोर टूट जाए सांसों और जिस्म का नाता टूट जाए मगर मरते दम तक हर कदम अपनी मंजिल की जाने भी डूटता रहे इसी को उरूज कहते हैं इसी को कामयाबी कहते हैं क्योंकि आपने अपने उस जिंदगी का वो मकसद जिसका तायुन किया उस मकसद के हुसूल की खातिर अपना सफर जारी रखा चाहे उस राह में जिंदगी का नाता जिस्म से टूट जाए अल्लाह रबुल इज्जत आपको कामयाब व कामरान ही अपने हिसाब में लिख देगा